दोस्तों, ये तोता और खरगोश दोनों बहुत अच्छे दोस्त होते हैं, लेकिन तोता बहुत आलसी था। तोता दिन भर खाते रहता था। एक दिन खरगोश ट्रैक्टर से खेत जोतता है और खेत में ढेर सारे गाजर लगाता है। फिर खरगोश तोता को खेत में पानी डालने के लिए बोलता है, लेकिन तोता बहाना बनाकर खेत में नहीं जाता, इसलिए खेत में पानी खरगोश को ही डालना पड़ता है। धीरे धीरे गाजर बड़े हो जाते हैं और तोता गाजर का बंटवारा करने के लिए बोलता है, इसलिए खरगोश तोते से ऊपरी और निचली हिस्से में चुनने के लिए बोलता है। तभी तोता खेत का हरियाली देखकर ऊपरी हिस्सा हो चुन लेता है। फिर तोता ऊपरी हिस्सा वाले सारे गाजर के पत्ते टोकरी में इकट्ठा कर लेता है। इधर खरगोश गाजर को बाजार में बेचकर ढेर सारे पैसे कमाता है और उन पैसों से खरगोश अपना नया घर बनवा लेता है। बेचारा आलसी तोता बहुत पछताता है, लेकिन किसी ने अभी तक खरगोश के लिए लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।